तो
وقال تبارك وتعالى في مقام آخر: يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث. وقال تبارك وتعالى في مقام آخر: مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. وقال تبارك وتعالى في مقام آخر: فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين. قرآن مجید فرقان حمید کی مختلف مقامات سے میں چند آیات مقدسہ کے اندر تلاوت کی. جیسا کہ آپ کے لیے ایک ہمارا ایک موضوع قرآن عظیم کی عظمت سے متعلق جاری ہے اور آج اس سلسلے کا تیسرا اور آخری جلسہ ہے، اور یہ اس لیے ضروری تھا کہ قرآن عظیم ہم اللہ تعالیٰ کے کلام تسلیم تو کرتے ہیں، مانتے ہیں، اور اس کو کتاب ہدایت بھی ماننے کی حد تک تو مانتے ہیں، تو دائرۂ ہدایت تو دائرۂ اسلامی سے فرض ہو جاتا ہے. لیکن طرز عمل کے اعتبار سے دیکھا جائے تو ہم نے اس قرآن عظیم کو چھوڑ دیا ہے. تو وہ کیا وجہ ہوئی، کیا اسباب ہیں، اور کیا یہ ایسی کتاب ہے جس کو چھوڑ دیا جائے؟ اور اگر آپ اس کو چھوڑ رہے ہیں تو آپ نے کس چیز کو اختیار کر لیا ہے؟ جس چیز کو اختیار کیا ہے اس کو اللہ کے کلام، اللہ کے دستور، اللہ تعالیٰ کی جانب سے دیے گئے ذاتِ حیات کے سامنے اور مقابل لے کر آ گئے اور اسے چھوڑ دیا اور اسے اپنا لیا ہے. یہی وجہ ہے کہ یہی کتاب تھی کہ جس کی برکت سے رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک صحبت اور آپ کی تبلیغ کی وجہ سے لوگوں کے عقائد بھی درست ہوئے، مشرکین مکہ نے شرک چھوڑا، اللہ کی وحدانیت کو تسلیم کر لیا، پھر باطنی اعتبار سے اس کا تزکیہ ہوا اور وہ ایک اتنی مضبوط اور پاکیزہ جماعت تیار ہو گئی کہ وہ سب کچھ دینے کے لیے تیار تھی، اور انہوں نے کر بھی دکھایا کہ بے سر و سامانی کی حالت میں جب آپ کے پاس نہ پورا اسلحہ ہے، نہ افرادی قوت زیادہ ہے، اور ہزار افراد سامنے ہیں جنگ بدر کے موقع پر، اور 313 افراد کو میدان جنگ میں اتار رہے ہیں، وہ اتر ہی رہے، وہ سامنے سے یہ کہتے رہے ہیں کہ حضور کم سے کم ہتھیار ہوں، ساز و سامان تو پورا ہو، اور پھر چلو ہم ہمت کر کے لڑنے کے وہ زیادہ ہیں. لیکن نہیں، یہی وہ قرآن تھا، یہی وہ کتاب تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک اور مقدس تبلیغ تھی، جس کی وجہ سے دل کی دنیا بدل کر رہے تھے. سب کچھ اللہ اور اس کا رسول، بس اس کے علاوہ جو کچھ بھی تھا وہ سال کی حیثیت رکھتا تھا کہ اس سے فوائد حاصل کریں، اس سے زندگی میں برتنے کی، کھانے کی چیز ہے، رزق ہے، زندگی کی بقا کے لیے انسان رزق کو استعمال کر رہا ہے، پیاس لگی ہے تو پانی پی رہا ہے، سردی گرمی سے بچنے کے لیے لباس اختیار کر رہا ہے، تو بس وہ ایک نفع حاصل کرنے کی غرض سے، لیکن اصل تعلق ان چیزوں سے نہیں بلکہ خالق کائنات سے، اللہ سے اور اس کے رسول سے. تو وہ کیسے پیدا ہوگا؟ ایک ایسا شخص کہ جو بت کو سجدہ کرنے والا ہو، ایک ایسا معاشرہ جو اس ان گندے عقائد کی بنا پر ہر طرح کی خارج میں برائی آپ کو نظر آ رہی ہے، کیونکہ جب سوچ و فکر میں گندگی ہو، سوچ و فکر پاکیزہ نہ ہو، تو خارج میں اعمال گندے ہی نظر آئے. اتنے سنگ دل کے اپنی بچیوں کو زندہ دفن کر دینے والے ہو، سب تو نہیں کرتے تھے لیکن ان میں بعض افکار ایسے بھی تھے کہ اپنی بیٹیوں کو زندہ دفن، اس کے لیے کتنا کلیجہ مضبوط چاہیے، یعنی وحشی درندہ کی طرح ایک انسان جو ہے جانور، بلکہ اس سے بھی بدتر کہ جانور بھی ابھی تحفظ کر رہا ہوتا،
आपने जानवर को देखा होगा कि जब उसके बच्चे पर कोई चीज़ हमला आवर होती है तो वो अपनी जान खतरे में डालकर उसको बचाने की कोशिश कर लेते हैं। और ये अकायद की खराबी की वजह से, सोच और फिक्र की पस्ती की वजह से, किरदार की ऐसी पस्ती में गिर गए थे कि अपने बच्चों तक को दफन कर। लेकिन आप गौर फरमाइए कि ऐसा मुआशरा जिसके अंदर अखलाक की इतनी इंतहाई गिरावट हो, उस मुआशरे में अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तशरीफ़ फरमा होना, इस किताब मुकद्दस का आना, और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक किरदार और आपकी इस किताब की तबलीग की वजह से दिलों की दुनिया ही बदल कर रही है। वो सन दिल जो बच्चियों को दफन करते थे, वो हुजूर के नाम पर अपनी जान कुर्बान कर रहे थे। दफन क्यों करता था भाई? मेरी बेटी किसी की बीवी बने मेरे लिए तो शर्म का मुकाम है। क्यों? किसी की बेटी तेरी बीवी बन गई और तेरे यहाँ औलाद पैदा हो गई, तब उसके लिए शर्म का मुकाम नहीं था। तो बस ये सोचो फिक्र की पस्ती, तो इस सोच और फिक्र की बिगाड़ की वजह से इंतहाई नतीजा ये कि अपने बच्चों को कत्ल कर दिया। लेकिन जब सोच और फिक्र इस किताब मुकद्दस की वजह से तब्दील हुई तो कैसा इंकलाब पैदा हो गया। फिर वो बदलते 313 अपराध हुजूर ने खड़े कर दिए कि या अल्लाह यही पूंजी है, अगर आज ये सब हलाक हो गए और काफिर गालिब आ गया तो फिर रुए जमीन पर कयामत तक तेरा नाम लेने वाला कोई नहीं। हमने इस किताब को छोड़ दिया है। हम ये नहीं देखते, हम हिस्ट्री पढ़कर देखते नहीं हैं कि इस किताब ने क्या इंकलाब बर्पा करके रख दिया। हम तो मुसलमान हैं ना, अल्लाह को मानने वाले, अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी तस्लीम करने वाले, तमाम अंबिया कराम को मानने वाले, कुरान अजीम को अल्लाह का कलाम तस्लीम करने वाले, हमारी ज़िंदगी में तब्दीली ये क्यों नहीं ला सकते? हमें बदलना तो बहुत आसान है कि किरदार की तब्दीली ही चाहिए ना। सोच और फिक्र और नज़रिया तो दुरुस्त है। इस किताब ने तो सोच और फिक्र को भी पाकीज़ा किया है और उस पाकीज़गी के नतीजे में इंसानों के अमल और किरदार को भी सुधार दिया और इंतहाई मकाम तक पहुँचा दिया। कि इंतहा क्या हो सकती है? कि इंसान अपना तन मन धन हुसूल दुनिया के लिए लगा देता है, अगर यही सोच और फिक्र तब्दील हो जाए और अपना तन मन धन अल्लाह के कलीमे को बुलंद करने के लिए लगा दे तो बस इंतहा हो गई। तो इस इंतहा तक पहुंचाने वाली यही किताब। लेकिन अब क्या हुआ कि इसको छोड़ दिया? इसको छोड़ दिया तो इसके बदले में क्या अख्तियार कर लिया? अपने बनाए हुए चंद कवानी और नफ्स को और शैतान को अपना गोया के खुदा बना लिया। अल्लाह ताला ने फरमाया अफराइता मन इत्तखज़ इलाहहु हवाहु, क्या तुमने उस शख्स को नहीं देखा कि जिसने अपनी ख्वाहिशें नफ्स को अपना खुदा बना लिया? अल्लाह ऐसा क्यों फरमा रहा है? क्या हमने नफ्स को खुदा माना है? नहीं। क्या हम नफ्स की इबादत कर रहे हैं? नहीं। लेकिन अगर नजर गाय से गौर व तफक्कुर करेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि अल्लाह के साथ, माबूद हकीकी के साथ बंदे का रवैया क्या होना चाहिए। जो भी हुक्म आए उसके सामने सरे तस्लीम खड़ा हो, ये सलूक एक बंदे का खालिक के साथ होना चाहिए। लेकिन हमारा ये रवैया खालिक के साथ है या नफ्स के साथ? जो अंदर से डिमांड आती है सरे तस्लीम खड़ा हो। इसीलिए अल्लाह फरमा रहा है कि अफराई का मन इत्तखज़ इलाहहु हवाहु, क्या तुमने उस शख्स को देखा कि जिसने अपनी ख्वाहिश नफ्स को अपना खुदा बना लिया? कि जो रवैया अल्लाह के साथ रखना चाहिए था वो रवैया अपने नफ्स के साथ रख बैठा। तो अब गौर फरमाइए कि ये किताब वो किताब हिदायत है जिसने ज़बरदस्त इनकलाब मुशरिकी ने मक्का के दरमियान कायम करके निकाल दिया। और हम तो सोच और फिक्र के अतबार से दुरुस्त अकीदे पर हैं, अल्लाह के करम से मुसलमान हैं, तो क्या हमारी ज़िंदगी को नहीं बदल सकती? दरस कुरान अगर हमने न बुलाया होता ये ज़माना, न ज़माने में दिखाया होता। आज क्यों है ज़लील की कल तक न थी पसंद, गुस्ताखी ये फरिश्ता हमारी जनाब। जो फरिश्ते की गुस्ताखी को पसंद नहीं करता था आज इतना ज़लील और रुस्वा कैसे हो गया? तो डॉक्टर इकबाल ने इसका जवाब दिया है कि तू इस कुरान को छोड़ने की वजह से
और अब तो ये गर्दिश दौरान को जमाने को इल्जाम मत दे, तो खुद जिम्मेदार है इसका। तो बंदा सवाल करता है कि इस किताब ने ऐसा क्या करके दिखाया है, तो जरा हुजूर अलैहिस्सलाम के दौरे मुबारक को देखो, सोच और फिक्र को भी बदल कर रख दिया और एक बेहतरीन निज़ाम कायम करके बता दिया और इज्जत दिला दी। इंसान को तकरीम अगर किसी किताब ने दिलाई है, किसी फलसफे ने दिलाई है, तो वो फलसफा हिदायत वो कुरान। किस कदर इज्जत हासिल हुई है मुसलमानों को। फतह अल नुसरत के बाद दरवाजे अल्लाह ताला ने खोल दिए हजरत उमर रजी अल्लाह, हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला, क्यों क्या बदल। और आज भी मुसलमान अल्लाह का कलीमा पढ़ने वाले, हुजूर को आखिरी नबी मानने वाले, कुरान पर ईमान रखने वाले मौजूद तो हैं, लेकिन वो हाल नहीं है। वजह क्या है? ये किताब ज़रूर सरबुलंदी दिला देती है, तकदीरें बदल देती है, लेकिन कोई इस किताब से जुड़ने की कोशिश तो करे, कोई इसको अपना इमाम बनाने की कोशिश तो करे, कोई इसको समझने की कोशिश तो करे। हमें तो ऐसा महसूस होता है कि इररेलेवेंट है। मूसा अलैहिस्सलाम का वाकया आ गया तो बंदा कहता है यार ठीक है, एक वाकया है, अल्लाह ताला ने सच्चा वाकया जिक्र कर दिया, इसमें मेरे लिए क्या है, उसको रेलेवेंस नज़र नहीं आ रही है। तो भाई कभी कभार पढ़ने से तो आपको ये अपने मुताबिक नहीं लगेगा कि आपको हिदायत करता हुआ दिखाए, वरना कुरान के एक एक लफ्ज़ के अंदर हिदायत पोशीदा है। ठाठे मारता हो ये समंदर है जो जितना भर ले। अब कितना भर सकेगा एक आदमी अपने बर्तन में, कितना भर सकता, जिसका जितना जर, जिसकी जितनी वसअत नजरी, जिसका जितना इल्म, जिसकी जितनी सोहबतें, ऐसे ही इल्म वालों की सोहबत में बैठता होगा तो उनकी बरकत से इसका फैज़ ज़्यादा से ज़्यादा हासिल कर सकेगा। लेकिन पूरे समंदर को अपने जर्फ में इतना बड़ा बर्तन है इसके पास, पूरे समंदर को, इस हिदायत के समंदर को अपने अंदर उड़ेल नहीं सकता, भर नहीं सकता। इसीलिए हुज़ूर ने फरमाया इसके अजायबात कयामत तक ख़त्म नहीं होंगे। क्यों हो? अल्लाह की सिफत है कलाम, अल्लाह की सिफत का कोई इहाता कर सकता है कि बस अब बस हो गई, अब इससे कोई नई चीज़ नहीं निकलेगी, हो ही नहीं सकता। जिसका जितना ज़रूरत है वो कयामत तक लोग आते रहेंगे और हासिल करते रहेंगे, लेकिन हमें रेलिवेंट नहीं लगता। वाकयात हैं, फलां चीज़ है, फलां चीज़ है, इसमें ज़रा होता ज़रूर हो तो फिर मुझे पता चले कि पूरा एक सिस्टम दिया है हर एतबार से इंसाफ पर मबनी के, औरत और मर्द के दरमियान हुकूक व फराइज़ का क्या तनासुब होगा। जैसा कि मैंने इब्तदाई गुफ्तगू में अर्ज़ कर दिया था कि अगर औरतों मर्दों के ज़िम्मे लगा दिया जाए कि तुम बनाओ ये कानून, तो वो अपनी रियायत करेंगे और दूसरे के जज्बात और एहसास का ख्याल नहीं करेंगे, और कानून के होते हुए भी नाइंसाफ़ी होगी। लिहाजा कानून आना चाहिए और खालिक की तरफ से आना चाहिए, तो अल्लाह ने भेज दिया कि वो हर एक की तबीयत को जानता है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इस किताब हिदायत को उतारा, इसमें हर तरह के मामलात का हल मौजूद है, सियासियात हों, मुआशियात हों, इक्तिसादी मामलात हों, इसी तरह से हुकूक व फराइज़ का मामला हो, तमाम तर चीज़ें अल्लाह ताला ने इसमें बयान कर दी हैं। लेकिन कोई इसमें गोताज़न हो और इसको अपना इमाम बनाए तो सही, जिन लोगों ने बनाया अल्लाह ताला ने उनको सरबुलंदी अता फरमाई, और जब इसको छोड़ दिया तो फिर ज़िल्लत और रुसवाई हमारा मुकद्दर बन गई। अब अगर हम चाहते हैं कि इज़्ज़त हासिल हो मुआशरे में, हमें कोई मकाम हासिल हो, तो हमें न सिर्फ ख़ुद को इस कुरान से जोड़ना होगा, बल्कि अपनी आने वाली नस्लों तक इस पैगाम को मुंतकिल करना होगा। हर एक के ज़िम्मे जो उसके घर वाले हैं, गोया कि अल्लाह ने वो अफराद उसको दिए हैं कि तैयार कर अल्लाह के दीन के लिए, ज़रूरी है। वरना आसान काम तो हर कोई करता है। अब किसी नातखा को कहें कि हाँ हुज़ूर अलैहिस्सलाम का दीन सीख, मशहूर मशहूर नातखा लाखों रुपए उनके चार्जेस होते हैं, उनको कहें अल्लाह का दीन सीख, वो कहाँ सीखेगा। है इश्के रसूल तकसीम करने वाला, लेकिन आया ना ज़रा रातें जागे पता चले कि कुरान की तालीम किस तरह से हासिल किया जाता है, ज़रा खून पिलाया अपना, खून जिगर पिलाया, तो पता चले कि हाँ भाई वो तो अल्लाह ताला ने एक आवाज़ अच्छी दे दी और ऐ कर रहा है, तो ये लय जो लगा रहा है वो उसमें लोग झूम रहे हैं।
बाज़ औक़ात तो लोगों को लफ्ज़ समझ में भी नहीं आ रहे होते, लेकिन रिदम और धुन ऐसी होती है, इस धुन में बंदा जो है वो झूम रहा होता है। तो अगर इनको कहें तो ये कि भाई आओ ज़रा इस मैदान में भी आओ, यहाँ भी इश्क़ रसूल जो है मौजूद है इस किताब में, और इस किताब का दर्स दो और अपने आप को इसका अहल बनाओ। लेकिन मसला वही है कि हमें आसानियाँ चाहिए, हम कुर्बानी देने के लिए तैयार नहीं है। तो जब तक हम कुर्बानी नहीं देंगे, एहसास हमारे अंदर पैदा जब तक नहीं होगा कि भाई ये भी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो फिर वो ज़िंदगी वैसे ही गुजरती रहे कि पैदा हुए और फिर बचपन में तो चलो सुकून वाली ज़िंदगी, और फिर थोड़ा सा समझदारी आई तो माँ बाप ने कहा बेटा डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, बड़ा आदमी बनना है। तो जिसको घर से तालीम ही ये मिल रही हो कि दो और दो चार के चक्कर में तुझे अभी से लग जाना है और बस, तो कामयाब वही है कि जिसने ज़्यादा नोट जमा कर लिए, जिसने कोई ओहदा हासिल कर लिया। तो जब घर से यही तालीम मिलती है तो फिर बच्चा क्या हासिल करेगा? और फिर यही माँ बाप जो है, अगला दर्स वालिदैन के हुकूक पर होगा अगले जुमे इंशाल्लाह, तो यही माँ बाप जो है जब वो हुकूक पूरे नहीं कर रहा होगा तो फिर आ जाएंगे, परेशान हो जाएंगे, और फिर उनको अल्लाह का वो हुक्म भी याद आएगा, फला तकुल्लहुमा उफ्फिन। क्यों हजरत अब याद आ गया? इसलिए कि आपकी दुम पर पैर आया तो खुदा याद आ गया, अब दीन याद आ गया और दीन के मसाइल पूछने के लिए आ गए, इससे पहले कुछ भी नहीं। इससे पहले तो कहेंगे मेरा बच्चा माशाल्लाह बड़ा ऐसा वफादार है, ऐसा मोहब्बत करने वाला है, हमारा हर तरह से ख्याल रखता है, माँ बाप का ख्याल रखता है, चाहे नमाज एक ना पढ़ता हो तो वो सआदतमंद है, वो टके का सआदतमंद नहीं है। वो सआदतमंद उस वक्त है कि जब अल्लाह का फरमा बरदार भी है। नहीं, हमें हमारे वफादार मिल रहे हैं तो सआदतमंद है, अल्लाह का वफादार बनाया है उसको, जब नहीं बनाया है तो फिर वो जब वफादारी इनके साथ भी नहीं करता है और इन्हें दुख पहुंचाता है तो फिर आ जाते हैं कि भाई इमाम साहब मुफ्ती साहब इसको ज़रा अल्लाह का हुक्म तो बताएं कि अल्लाह हमारे बारे में कुरान में क्या हमारे हुक्म बयान करता है। तो भाई अल्लाह के हुक्म की अहमियत आपने इसके दिल में पहले पैदा की थी? नहीं, तो नहीं पैदा की थी तो मेरे बोलने से क्या होगा? मैं कहूँगा माँ बाप का बड़ा हक होता है, तो इतना जुमला कहने से वो माँ बाप को गोया कि उसके सामने सरेंडर कर देगा, उनकी अजमत बेदार हो जाएगी, कुछ भी नहीं होने वाला, क्योंकि वो पाकीज़गी गंदगी से अटा हुआ दिल जो है उसमें पाकीज़गी घुसेगी कहाँ से, जगह कैसे पकड़े? तो बहरहाल एक अलग मौजू है, इस पर इंशाअल्लाह तफसीली हम बहस करेंगे कि कहाँ कहाँ हमारी भी गलतियाँ और कोताहियाँ होती हैं। तो ये कुरान अजीम में ये अर्ज़ कर रहा था कि वो किताब मुक़द्दस है जिसने दिलों की दुनिया को बदल दिया और मुसलमानों को उरूज अता किया, और आज ज़िल्लत और रुसवाई इस वजह से भी इसे छोड़ दिया गया, और ये अपना एजाज साबित कर रहा है। अल्लाह ने इसकी हिफाजत का ज़िम्मा लिया और इसकी हिफाजत क़यामत तक होती रहेगी। इसका मतलब आज भी ये किताब किताब हिदायत है या नहीं है? वरना अल्लाह का कलाम होने के एतबार से तौरात भी अल्लाह का कलाम, ज़बूर इंजील वो भी अल्लाह का कलाम है ना, और कुरान भी अल्लाह का कलाम है। तो अल्लाह का कलाम होने के एतबार से ये चारों किताबें बराबर हैं। ये अफजल इस एतबार से है कि इसमें हमारे लिए सवाब ज़्यादा है, वरना अल्लाह की बात सारी बातें एक जैसे ही होंगी या एक अफजल और दूसरी मफजूल गैर अफजल होगी? ऐसे हो सकता है अल्लाह के कलाम? अल्लाह का तमाम तर कलाम बराबर है एक दर्जे का, ये अफजल इस एतबार से कि इसमें सवाब ज़्यादा है। उनकी हिफाजत का ज़िम्मा क्यों नहीं लिया, इसका ले लिया? वजह क्या है कि वो एक ख़ास वक्त के लिए उतारी गई थी, उसकी हिफाजत उम्मत के सिपुर्द कर दी और उनकी आजमाइश भी कर ली कि उनको मना किया था। ये तो नहीं कहा था कि बदल देना मेरी किताबों को, ये अल्लाह ने कहा था क्या? नहीं, बल्कि सरजनिश फरमाई है और इसको कुफर करार दिया कि अल्लाह ताला की किताब में तब्दीलियाँ करते हैं और कहते हैं कि ये अल्लाह की तरफ से उतारा हुआ है। तो उनको मना किया था, इजाज़त नहीं थी, लेकिन हिफाजत का ज़िम्मा भी खुद नहीं लिया था कि एक ख़ास वक्त के लिए वो हिदायत उतरी थी। और कुरान की हिफाजत की है अल्लाह ताला ने, आज तक ये महफूज है, ना कोई चीज़ दाखिल कर सका ना कोई चीज़ निकाल सका। और कैसी हिफाजत की है कि छोटा बच्चा भी इसको याद कर लेगा। कोई दुनिया की कोई मजहबी किताब बता दो कि जो उसके मानने वाले को हर्फ ब हर्फ याद हो, और हमारे छोटे बच्चे भी इसको याद कर रहे हैं और तरावियों में सुना रहे हो। तो अल्लाह ताला ने दिलों में इस कुरान को महफूज कर दिया, तो कोई हिकमत, कोई मकसद, कोई वजह, कोई रीज़न होगा या नहीं होगा? इसको इमाम बनाना है, इससे ताल्लुक़ जोड़े रखना है, इस ही के ज़रिए से हिदायत हासिल होगी, दुनिया में भी सरबती हासिल होगी और आखिरत में भी, लेकिन इसको छोड़ दिया गया।
हमारी जिंदगी का सारा हिस्सा, पूरी पूरी जिंदगियां गुजर गई, लेकिन इसको समझने की कोशिश कि कोई नौबत ही नहीं है, लिहाजा लम्हा है, फिक्रिया है और सोचना समझना चाहिए। आज भी अगर हम पलट गए, अगर से चार दिन रह गए हो जिंदगी के, लेकिन बंदा इस तरफ आ गया तो उसने हिजरत गोया के शुरू कर दी अल्लाह की तरफ से। बस इंसान यही कर सकता कि वो अल्लाह की तरफ हिजरत शुरू कर सकता है, फिर अगले लम्हे अगर मौत आ जाए ठीक है, अल्लाह गफूर रहीम है, माफ़ फरमाने वाला। लेकिन मैं कहूँ कि यार हमारे अंदर कहाँ सलाहियत है, हम तो ऐसे आम से लोग हैं। अच्छा, मार्केट की सारी चालाकियाँ तुझे आती हैं, सलाहियत की जब बात आती है तो यहीं पर, इसलिए इसमें मेहनत थोड़ी लगती है ज़्यादा, तो कारोबारी ज़िंदगी में कम मेहनत लगती है। उसमें सुबह से शाम तक ये कोलू का बेल अपने आप को बर्बाद कर रहा होता है या नहीं कर रहा होता, तो ज़रा इंसाफ करना चाहिए कि जितना वक्त दूसरी चीज़ों को दे रहा है इसमें से कुरान को कितना वक्त दे रहा है। वरना ठीक है, अल्लाह ताला किसी का मोहताज नहीं है, अल्लाह ताला जिससे चाहेगा खिदमत दीन ले लेगा। हम दरस निज़ामी पढ़ते पढ़ाते हैं तो उसमें अरबी डिक्शनरी है अल्फाज मानी देखने के लिए, वो डिक्शनरी ईसाई ने लिखी। अल्लाह काम कराना चाहता है तो गैर मुस्लिम को से भी, वो किसी का मोहताज नहीं है, वो हमारी जगह दूसरे ले आएगा, उनके दिलों में अपने दीन की मोहब्बत डाल देगा, वो कर लेंगे, वो इस सआदत को हासिल कर लेंगे। तो अगर कोई नहीं करता तो अल्लाह को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, और अगर करता है तो अपने लिए करता, अल्लाह पर कोई एहसान नहीं करता। लिहाजा लम्हा फिक्रिया है कि बताने वाला बता देता है लेकिन हम सुन के चले जाते हैं, और थोड़ा वक्त भी तन्हाई में गौर व तफक्कर की सूरत में गुजारते नहीं है कि दुनिया है क्या, अभी ख़त्म की तरफ चली जाएगी, इतनी ज़िंदगी गुजर गई, अब हमारे जिस्म कमज़ोर होना शुरू हो गए हैं, बीमारियाँ लगना शुरू हो गई हैं, तो एक वक्त आएगा कि मौत आ जाए। लिहाजा तवज्जो की ज़रूरत है, इसकी तरफ मुतवज्जे होने की ज़रूरत है। मैंने मुख्तलिफ़ किस्म के इसके एजाजात को ज़िक्र किया कि अल्लाह ताला ने इसकी हिफाजत फरमाई, इसमें जो पेश गोइयाँ फरमाई हैं वो भी बिल्कुल हर्फ ब हर्फ पूरी हुई। कि यहूदियों को कहा कि अगर तुम ये कहते हो कि अल्लाह तबारक व ताला के हम चहीते हैं और हम ही जन्नत में जाएंगे, तो अल्लाह ने फरमाया फिर मौत की तमन्ना करो, लेकिन आगे ख़बर दे दी कि हरगिज़ ये मौत की तमन्ना नहीं करेंगे। तो ये गैबी ख़बर थी ना, और ये चैलेंज मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ किया था कि वो पूरा कर सकते थे, तमन्ना नहीं करते, नहीं करेंगे तो कर लेते भाई, कुरान को माज़ल्ला झूठा साबित करने की कोशिश करो, नहीं कर सकते। तो इससे आपको ये अंदाज़ा होना चाहिए कि आपके पास क्या चीज़ मौजूद है, अल्लाह की क्या नेमत मौजूद है, कि उसके चैलेंजेस को सलाहियत होने के बावजूद बंदा पूरा नहीं कर पा रहा, इसका गलबा कैसा है। जिस तरह अल्लाह ताला की ज़ात पाक का गलबा है, ऐसे ही उसकी सिफत पाक का गलबा। मैंने कहा था ना, जैसा अल्लाह की ज़ात की तजल्ली है वैसे ही अल्लाह ताला के इस कलाम की तजल्ली है, क्योंकि शख्सियत का आईना दार है। अल्लाह ताला ने पहाड़ पर तजल्ली फरमाई तो क्या हुआ, रेजा रेजा हुआ या नहीं हुआ, और इस कुरान के बारे में फरमाया कि अगर इसको पहाड़ पर उतार देते तो क्या होता, रेजा रेजा हो जाता। तो जैसी ज़ात की तजल्ली है वैसी ही इस सिफत की तजल्ली। लेकिन मसला ये है कि नेमत मिली है उसकी कदर नहीं है। क्यों नहीं है, इसलिए कि घर से पैदा ही नहीं की गई। ज़रा शऊर आप समझे, मैं गलत कह रहा हूँ, ज़रा शऊर हासिल करना शुरू होता है, बल्कि बचपन से ही घर वाले सिखा क्या रहे होते हैं, अंग्रेज़ी में तुझे मेहनत करनी है, मैथमेटिक्स में तेरे ज़्यादा नंबर आने चाहिए, और अगर पढ़ने में नहीं होता तो अब्बा जी स्कूल छुड़वा के दुकान की तरफ। एक बच्चे को भी आलिम दीन बनाने की तरफ मुतवज्जे नहीं करेंगे, तो गलती घर से शुरू हो रही है कि मुतवज्जे किया ही नहीं, जब अहमियत पैदा नहीं की तो फिर कैसे पैदा होगी। तो बहरहाल तवज्जो तलब अमर यह है कि इसकी तरफ हमें मुतवज्जे होना चाहिए, वरना याद रखें कि जैसे ही मौत आएगी बहुत सख्त गिरफ्त है, अल्लाह ताला ऐसे छोड़ नहीं देगा। अल्लाह ताला जहाँ पर गफूर रहीम है वहाँ वो गरिफ्त सख्त गरिफ्त फरमाने वाला भी है। इन्न बख्श रब्बिका लशदीद, आला हज़रत ने कहा ना, एक मेरा ही रहमत पे दावा नहीं, कोई जाए जितने भी नेक अमल कर ले, अब मुझे बख्शे ही बख्शे, क्या क्या कर्ज निकलता है अल्लाह पर, एक मेरा ही रहमत पे दावा नहीं, शाह की सारी उम्मत पे लाखों सलाम। हम अकायद तहाविया पढ़ते हैं, उसमें एक अकायद को बयान करने के लिए एक जुमला बड़ा कमाल का लिखा हुआ है, उसमें वो लिखते हैं, इमाम तहावी लिखते हैं कि वनरजू लिल मुहसिनीन मिनल मुमिनीन अन याफू अलैहिम, कि हम उम्मीद करते हैं, हमारा कर्जा नहीं है अल्लाह पर, हम उम्मीद करते हैं
मोमिनों में से नेक लोगों के लिए कि अल्लाह उनसे दरगुजर फरमा ले। सब कुछ करने के बाद हाथ जोड़ के खड़ा होना और कहना या अल्लाह बस ये जो लाया हूँ मेरी मेहरबानी कबूल फरमा ले। यकीनन इसमें मेरी कमी कोताही मेरी तरफ से रह गई होगी, जो कर सका वो तेरी तौफीक थी तेरी मेहरबानी थी, लेकिन उसके बावजूद मेरी तरफ से ज़रूर कमी कोताही। इमाम गजाली भी ये फरमाते हैं कि अल्लाह की रहमत का मतलब ये है कि पूरी ज़िंदगी उसकी फरमा बरदारी में गुजार दो और फिर उसकी रहमत से उम्मीद रखो कि इंशाअल्लाह कबूल फरमाएगा। यहाँ तो हम कुछ करते नहीं हैं और कहते हैं बख्श देगा, वो चाहे तो बख्श सकता है लेकिन उसका निज़ाम है या नहीं है कोई? आपकी दुकान ना खुले तो नौकर को छुट्टी दे देते हो, अल्लाह के निज़ाम के मुताबिक अमल ना हो तो ऐसे ही फैक्ट्री लगी हुई है कि एक आता जाए और निकलता जाए, माफ़ी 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 माफ़ी, चाहेगा तो करोड़ों को बख्श देगा लेकिन गरिफ्त फरमाएगा तो तबाही और बर्बादी के अलावा कुछ भी आगे नहीं आएगा। तो ये कह रहे हैं कि मुहसिनीन के लिए हम उम्मीद करते हैं कि अल्लाह उनसे वयुदखिलुहुमुल जन्नत बिरहमतिही, और अल्लाह उन्हें अपनी रहमत से जन्नत में दाखिल फरमाएगा अपनी रहमत से। हुजूर ने फरमाया ना कोई भी शख्स अल्लाह की रहमत के बगैर जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता, अपने अमल के ज़रिए दाखिल नहीं हो सकता। सहाबा ने अर्ज़ किया रसूलल्लाह आप भी? फरमाया हाँ मैं भी, मगर ये कि अल्लाह ताला की रहमत की चादर मुझे मुकम्मल तौर पर ढांप ले। जब हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला की रहमत के ज़रूरतमंद हैं तो मैं और आप क्या बेचते हैं? तो आप फरमाते हैं कि मुस्लिमीन मोमिनीन के लिए जो मोहसिनीन हैं उनके लिए उम्मीद करते हैं कि अल्लाह उनसे दरगुजर फरमाएगा और उन्हें अपनी रहमत से जन्नत में दाखिल करेगा। वला नामनु अलैहिम, हम उनके बारे में अमन महसूस नहीं करते कि किसी बात पर पकड़ लिया तो बर्बादी है। ये मोहसिनीन के बारे में ये फरमाने इमाम कहा वला नामनु अलैहिम, हम उनके बारे में अमन में नहीं हैं कि बस अब तो हम पुरसकून हो गए कि अब तो बख्शा ही बख्शा, आखिर तक डरते रहना है जब तक मौत नहीं आती। वला नशहदु लहुम बिल जन्ना, और हम उनके लिए यकीनी तौर पर जन्नत की गवाही नहीं दे सकते। हाँ जिनको हुजूर ने जन्नत में जन्नत की बशारत दी सहाबा इकराम अंबिया वो सनद याफ्ता वो अलग लोग हैं, लेकिन इनके अलावा हम सनद हम गवाही नहीं दे सकते कि जन्नत में गया सो गया। और फिर अब गुनाहगारों के बारे में फरमाते हैं वनस्तगफिरुल मुसिजीहिम, और हम इनके हुजूर के मोमिनीन में से गुनाहगारों के लिए अल्लाह से मगफिरत तलब करते हैं। वनखाफु अलैहिम, और इनके बारे में हम खौफ करते हैं कि अल्लाह पकड़ लेगा। वला नुकन्नितुहुम, और हम इनके बारे में अल्लाह ताला की रहमत से ना उम्मीद भी नहीं। तो देखो कैसा बैलेंस करके बताया कि जो नेकोकार हैं उनके लिए हमें उम्मीद है लेकिन कोई दावा नहीं, और जो गुनाहगार हैं उनके लिए इस्तग़फ़ार है लेकिन अमन नहीं है बल्कि खौफ है, और उम्मीद भी रखी है कि अल्लाह ताला करम फरमाए। तो हमें गौर करना चाहिए कि अगर हम जो जिम्मेदारी दी गई है घर वालों के सिलसिले में उस सिलसिले में कोताही करके चले गए, याद रखना कब्र में जाकर बहुत ज़्यादा पछतावा होगा और ज़बरदस्त गिरफ्त होगी, ज़बरदस्त गिरफ्त होगी। अल्लाह ताला अगर पकड़ेगा तो फिर कोई छुड़ा नहीं सकता। तो बहरहाल अल्लाह ये इस वजह से अर्ज़ कर रहा हूँ कि दूरी क्यों हुई, हमने कोई जिम्मेदारी अदा नहीं की है इस वजह से दूरी पैदा हो गई, लिहाजा हमें सोचना चाहिए और इस तरफ कदम बढ़ाना चाहिए। सिर्फ सुना सुभान अल्लाह कहा और चले गए और कोई संजीदा अमली कोशिश हमारी घर में शुरू नहीं हुई तो फिर क्या होगा? ठीक है इस दर्स की बरकत आपको हासिल हो गई, मस्जिद में बैठे आपको मस्जिद में बैठने का अल्लाह की रहमतों से हिस्सा हासिल हो गया, बस इतना, इसके बाद कोई ज़िंदगी में तब्दीली नहीं, कुछ भी नहीं। एक कान से सुना दूसरे से, संजीदा अमली कोशिश वो कहाँ? वो फिक्रमंदी कि भाई सही बात करके बंदा करने वाला चला गया, हमने तो पहुँचा दिया। वमा अलैना इल्लल बलाग, हम पर नहीं है मगर फ़कत पहुँचा दे। तो कहने का मकसद ये कि अल्लाह ताला ने इस कलाम अजीम में बड़ी बरकत रखी है, इससे जुड़ने की ज़रूरत है, हर तरीके से हमें सिखा दिया कि देखो इसने आजिज करके रख दिया है तो जो सबको हरा दे आजिज कर दे उसे ही की पैरवी करनी चाहिए या फिर कमज़ोर की पैरवी करनी चाहिए? ये क्यों इतने दलाइल कायम किए जा रहे हैं, गैबी खबरें दी जा रही हैं वो पूरी हो रही हैं। इसी तरह अल्लाह ताला ने फिर हकाइक कायनात से जब पर्दा उठाया है तो उसमें साइंस और टेक्नोलॉजी से मुतालिक चीज़ें बयान की हैं। अब आप गौर कीजिए कि सहाबा किराम का ईमान कैसा था कि हुजूर आइंदा आने वाली खबरें दे रहे हैं और उस वक्त वो वेरीफाइबल नहीं,
जैसा कि मैंने पिछले जुमे अर्ज़ किया था कि अल्लाह ताला फरमाता है यखलुकुकुम फी बुतूनि उम्महातिकुम खल्कन मिन बाद खल्किन फी ज़ुलुमातिन थलाथ, कि अल्लाह ताला तुम्हें तुम्हारी माओं के पेटों में तीन पर्दों में पालता है। अब ये कुरान उतरा, हुजूर ने सहाबा को सुना दिया, अब ये उस वक्त वेरीफाइबल था, आप इसको चेक कर सकते थे कि भाई वाकई ऐसा है। बस हुजूर फरमा रहे, हुजूर की नबूवत साबित है सहाबा के नज़दीक के नहीं, मौजज़ात दिखा दिए सब। ये आजिज करने वाला, थका देने वाला कुरान अजीम आज तक हमारे सामने इसमें कोई तब्दीली ना कर सका, थका के रख दिया इसे, आजिज मौजज़ा, नबी का मौजज़ा आज तक ये मौजूद है, इसने थका कर रख दिया, आजिज करके रख दिया। तो ये अल्लाह ताला जो फरमा रहा है उसमें सहाबा किराम ने सर झुका दिया या नहीं? क्या किसी हामिला का, मैंने पिछली बार भी जिक्र किया, किसी हामिला का पेट चेक करके क्या पर्दे गिने और फिर ईमान लाए, या बस जो हुजूर ने फरमा दिया आमन्ना व सद्दकना, आमन्ना व सद्दकना। मैंने पिछले दुरूस में एक दर्स में आपको ये कहा था कि ये मोमिन का काम, ईमान का तकाजा क्या है कि नबी जो कह दे चाहे समझ में आए या ना आए, आमन्ना व सद्दकना। जैसे सिद्दीक अकबर की मिसालें भी दी थी कि मेराज समझ में नहीं आता लेकिन सिद्दीक अकबर ने आगे बढ़कर उसकी तस्दीक की है या नहीं की, आमन्ना व सद्दकना। इसी तरह से सहाबा ने मान लिया, लेकिन आज मेडिकल साइंस इसको प्रूव करती है। आप जाकर नेट पे सर्च कर लीजिएगा कि हामिला औरत के पेट में जो बच्चा पल रहा होता है तो ये पर्दे कितने होते हैं, तहें कितनी होती है, उसमें लिखा हुआ है बाकायदा उन तहों के, उन्होंने अपने तौर पर अपनी टर्म्स में नाम भी दिए। तो जो चीज़ 1400 बरस पहले अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाई वो आज मेडिकल साइंस उसको हक प्रूव कर रही है कि बिल्कुल सही है। इसी तरह से कुरान अजीम में अल्लाह ताला ने दो तरह के पानियों का जिक्र किया कि एक बिल्कुल तुर्श है, खारा है, एक मीठा है, और वो पानी दो एक जगह पर जाकर बहरा है ओकियानूस और बहरा कुलजुम गालिबन, ये दो एक जगह पर जाकर मिल जाते हैं, ओकियानूस और बहरा रूम, ये एक जगह जाकर मिल जाते हैं। अब पानी मिले तो क्या हो, एक दूसरे में गड़बड़ हो जाएंगे या नहीं? अगर खारा ज़्यादा होगा तो मीठे को भी खारे जैसा कर देगा, और अगर मीठा ज़्यादा होगा तो खारे में असर करके थोड़ा सा अपनी तासीर छोड़ देगा। लेकिन अल्लाह ताला फरमाता है मरजल बहरेन यल तकियान, दो दरिया हैं बाहम मिल जाते हैं, बैनहुमा बरज़ख ला यबगियान, इनके दरमियान एक आड़ है, वो बगावत नहीं करते, यहाँ का पानी इधर नहीं आता, इधर का पानी इधर नहीं जाता। आप हाथ डाल के देखोगे तो कोई आड़ नज़र नहीं आएगी, कोई दीवार नहीं है शीशे की, कुछ भी नहीं है, बस अल्लाह ने हुक्म दे दिया मिलना नहीं है, तो वहाँ जुड़ रहे हैं ये पानी, लेकिन इधर का पानी इधर में नहीं मिलता, इधर का इधर में नहीं मिलता। दोनों पानियों के औसाफ अलग अलग हैं, उनकी क्वालिटीज़ अलग अलग हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया ला यबगियान, ये बगावत नहीं करते। तो ये किताबों में लिखा है कि ऑस्ट्रेलिया का एक साइंसदान था, उसने वो ये समंदरी मामलात में बहुत ज़्यादा तहकीक करता था, तो उसने ये तहकीक की, वो देख लिया, उसने वो इन दो दरियाओं को पा लिया और लिख दिया कि भाई दो इस तरह के पानी हैं, इनकी क्वालिटीज़ अलग अलग हैं, एक जगह मिलते भी हैं लेकिन मिक्स नहीं होते। अपनी तहकीक उसने अपनी किताब में लिख दी। बाद में किसी ने बताया कि तूने तो आज पता किया है, एक नबी गुजरे हैं मुसलमानों के 1400 साल पहले, कुरान में ये चीज़ लिखी हुई है। उसने कहा अच्छा, उसने कुरान पढ़ना शुरू किया, जब उसने ये चीज़ पढ़ी और फिर कुरान का बिल इस्तियाब उसने मुताला किया तो इस्लाम को भूल गया, इस्लाम की हक्कानियत उस पर वाज़े और आश्कार हो गई। तो अल्लाह तबारक व तआला इसमें उन चीज़ों को, हकाई के कायनात को जिक्र कर रहा है, साइंटिफिक चीज़ें, कि भाई आप अगर इस पर रिसर्च करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि ऐसा क्या है कि वो आपस में मिल नहीं रहे हैं। अब तेल भी लिक्विड है और पानी भी लिक्विड है, लेकिन तेल पानी में डालते हैं तो उभर कर ऊपर आ जाता है, कुछ ना कुछ क्वालिटीज़ है ना जिसकी वजह से वो उसमें बिल्कुल मिक्सअप नहीं होता। आप हिलाएंगे तो थोड़ी देर के लिए हिल जाएगा, लेकिन थोड़ी देर बाद फिर उभर कर ऊपर आ जाएगा। हैं दोनों लिक्विड, लिक्विड ही की किस्म में से है ना, पानी भी लिक्विड वो भी, लेकिन दोनों की क्वालिटीज़ और प्रॉपर्टीज़ अलग अलग हैं, उसकी वजह से वो जुदा हो जाता है। तो आप रिसर्च करेंगे तो पता चल जाएगा कि इसमें अल्लाह ने ये प्रॉपर्टी रखी है और ये प्रॉपर्टी इसमें रखी है, और इस प्रॉपर्टी की वजह से वो आपस में मिक्स नहीं हो। तो बनाने वाला कौन, खालिक कौन, उनको हुक्म देने वाला कौन, अल्लाह ताला ने कुरान अजीम। तो काफिर भी जब गौर करता है तो इसकी हक्कानियत को तस्लीम कर लेता, लेकिन हम इसके करीब ही नहीं आते, सारी सारी ज़िंदगी गुजर गए, करीब ही नहीं आएंगे, समझने की कोशिश ही नहीं करेंगे। एक एक आयत को पर अगर ज़िंदगी लगा दी जाए ना तो उसके मानी और मफाहिम ख़त्म नहीं होते, ऐसा ये ठाठे मारता हुआ समंदर है। इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया
کہ اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان کو پیدا فرمایا، کل یجری فی اجل مسمی، یہ ایک دائرہ ہے اس میں گردش کر رہے ہیں، والشمس تجری لمستقر لها، یاسین شریف میں ہے کہ شمس جو ہے وہ تیر رہا ہے، جاری ہے، گھوم رہا ہے، لمستقر لها، ایک مستقر میں، ایک ٹھکانے میں، ایک دائرے میں جو اس کے لیے مقرر کر دیا گیا ہے۔ کس نے کیا مقرر؟ اتنا بڑا سورج، اتنا بڑا، اتنا گرم، وہ کس کا آرڈر مانتا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ذالک تقدیر العزیز العلیم، یہ اس کی گردشیں مقرر کرنا، یہ تقدیر جو ہے یہ مقدر کرنا، اس کو آرڈر دے دینا اور اس کا گردشیں کرتے رہنا، یہ عزیز اور علیم نے کیا ہے۔ کیا وجہ ہے ان دو صفات کے تذکرے کی؟ یہاں پر جب بھی اللہ تعالیٰ کی صفات کے جوڑے ذکر ہوتے ہیں تو آپ سمجھ لیجئے کہ ان صفات کا مضمون کے ساتھ بڑا گہرا ربط اور تعلق ہوتا ہے۔ اللہ نے یہ گردشیں مقرر کی ہیں، ذالک تقدیر العزیز العلیم، یہ عزیز یعنی غالب، زبردست قوت والے اور علم والے کا مقرر کرنا ہے۔ جو غالب ہوتا ہے اس کے کنٹرول میں سب چیزیں ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ غالب ہے، اسے ہر چیز پر قدرت حاصل ہے، قادر مطلق ہے، بغیر کسی قید کے قادر۔ ہم قادر ہوتے ہیں بعض چیزوں پر، دیکھو بند کر دیا، قدرت ہے یا نہیں ہے؟ دیکھو کھول دیا۔ لیکن ہم قادر مقید ہیں کہ یہ قدرت اللہ کی عطا سے ہے، اور اللہ ابھی چاہے تو سلب کر لے، اور پھر میرا ہاتھ ہی نہ ہلے اور میں چاہوں تو ابھی بند نہ کر سکوں، اور قدرت سلب نہ کرے لیکن اس کے بعد بھی میں اس کو بند نہ کر سکوں، وہ یہ بھی کر سکتا ہے کہ میری ارادوں کو ہی بدل دے، میں ارادہ کروں میں بند کروں، اور پھر اللہ چاہے کہ میں بند نہ کروں تو یہاں سے ارادہ ہی اچک لے گا، میرا ذہن ہی نہیں جائے گا کہ میں یوں کروں۔ لیکن اس کی قدرت مطلق ہے، بغیر کسی قید کے وہ ہر چیز پر غالب ہے، جس چیز کو حکم دے سرے منہ انحراف نہیں کر سکتی ہے۔ اور آپ بھی غالب ہوتے ہیں، آپ گاڑی چلاتے ہیں اس پر غالب ہوتے ہیں یا نہیں؟ جس طرف اسٹیئرنگ کریں گے جائے گا یا نہیں جائے گی گاڑی؟ نہیں جائے گی، ہم بھی غالب ہیں لیکن ہم علیم نہیں ہیں۔ حادثہ ہوتا ہے نہیں ہوتا؟ ایکسیڈنٹ کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں؟ اس کا مطلب ایکیوریسی نہیں ہے ہمارے علم۔ اللہ تعالیٰ نے جو حکم دے دیا کہ اس دائرے میں گھوم، تو وہ قدرت بھی ہے وہاں پر، اللہ کا غلبہ بھی ہے، اس کا جلال بھی ہے کہ بس کہہ دیا تو اس نے گھومنا بھی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے جو یہ دائرہ مقرر کیا ہے اتنا پرفیکٹ اور کیلکولیٹڈ ہے کہ مجال نہیں ہے کہ کسی اور کے لیے جو دائرہ مقرر کیا اور یہ آپس میں سیارے ٹکرا جائے۔ بہترین آرکیٹیکچر ہے، بہترین کیلکولیشن ہے کہ ذرہ برابر سر منہ انحراف نہیں ہوگا اور دوسرے سیارے سے ٹکرائے گا۔ تو قدرت بھی ہے اور علم بھی ہے جس کی بنیاد پر یہ ساری گردشیں ہو رہی ہیں اور اس میں کوئی بھی تغیر پیدا نہیں ہے۔ ذالک تقدیر العزیز العلیم، اس سے یہ پتہ چلا، اللہ تعالیٰ بیان کر رہا ہے کہ یہ گردشیں ہیں، یہ چل رہے ہیں، ہم زمین پر کھڑے ہیں تو ہمیں لگتا ہے وہ چل رہا ہے، اوپر سے دیکھو تو زمین چلتی بھی لگتی ہے، ویریفائی کیسے ہوگا؟ اللہ تعالیٰ نے 1400 سال پہلے بیان کر دیا کہ یہ گردشیں ہیں، یہ تیر رہے ہیں فضا میں، ہم نے مقرر کیے۔ تو یہ تیرنے کا بیان کس میں آیا؟ تجری لمستقر لها، تو اس وقت تو صحابہ کے پاس کوئی چیز نہیں تھی نا تو وہ ویریفائی کر لیتے کہ واقعی تیر رہے ہیں یا نہیں تیر رہے ہیں، نہیں مان لی، ایمان لیا۔ لیکن آج سائنس پروف کر چکی کہ نہیں کہ سورج بھی گردش کر رہا ہے، چاند بھی گردش کر رہے ہیں، اور دیگر ستارے سیارے اپنے اپنے مدار میں گھوم رہے ہیں، اور گردش کرتے کرتے جب یہ سورج چاند آپس میں زمین کے بیچ میں آ جاتے ہیں تو چاند گرہن سورج گرہن، یہ دیکھا ہے نا آپ، تو یہ کیا ہے، کیوں آ رہے ہیں یہ آپس میں؟ ایک اگر ایک ہی جگہ ہوتے گردش نہیں ہوتی تو پھر چاند گرہن بھی نہیں ہوتا۔ تو یہ آج اس چیز کو سائنٹیفک اعتبار سے سائنس ثابت کر رہی ہے کہ واقعتا گردش کر رہی ہے۔ 1400 برس پہلے اللہ تعالیٰ نے 1450 برس پہلے قرآن عظیم میں اس کا ذکر فرمایا۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرعون کے بارے میں فرمایا کہ فالیوم ننجیک ببدنک لتکون آیۃ لمن خلفک، کہ آج کے دن ہم تیرے جسم کو سلامت رکھیں گے تاکہ تجھے آنے والوں کے لیے نشان عبرت بنا دیں۔ اب یہ اللہ تعالیٰ نے قیامت تک اس کے جسم کو باقی رکھنے کا تو یہاں پر بیان نہیں فرمایا، لیکن آج تک اس کا جسم جو ہے مصر کے میوزیم میں پڑا ہوا ہے،
और मिस्र पर कुफार की हुकूमत भी रही है, उनके हाथ में भी आया है, लेकिन उन्होंने उसको ख़त्म नहीं किया बल्कि बाकी रखा। तो अल्लाह तबारक व तआला ने ये कुरान में बयान फरमाया कि वो गर्क हुआ और मछलियाँ खा जाती, उसको कोई जानवर खा जाता समंदर का, लेकिन गर्क हुआ और पानी ने एक भंवर लिया और उसको एक पहाड़ पर उठा करके फेंक दिया। तो बनी इसराइलियों को भी यकीन आ गया कि मारा गया भाई, हमारा सबसे बड़ा दुश्मन मारा गया। उनके लिए भी निशान इबरत बना दिया और आज तक के लोगों के लिए अल्लाह ताला ने निशान इबरत बना दिया। हज़ारों साल गुजर चुके हैं। तो अल्लाह ताला ने ये सारी चीज़ें कुरान अजीम में बयान फरमाई हैं, जिनके मुताले के बाद इसकी हक्कानियत वाज़े और आश्कार होती है। तो हम पढ़ेंगे और इससे ताल्लुक़ जोड़ेंगे तभी तो इससे दिल लगेगा ना, वरना इमरान डाइजेस्ट, ये डाइजेस्ट है, पढ़ते पढ़ते हमारी ज़िंदगी निकल जाएगी। दूसरी किताबें पढ़ते पढ़ते हमारी ज़िंदगी निकल जाएगी, उसको तरजीह दी है, इसको तरजीह नहीं दी है। हालाँकि जिस तरह की भी अगर आपकी तबीयत हो, उस तरह के तमाम तर मज़ामीन जो हैं वो इंसान की तबीयत को इत्मीनान अता करने वाले कुरान अज़ीम में मौजूद हैं। अगर वो इसको पढ़े, उसका मुताला करे, उसके ईमान को भी कवी करते हैं और इस किताब पर उसका भरोसा कामिल से कामिल करते चले जाते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने ये चीज़ें कुरान अजीम में सैकड़ों बरस पहले जिक्र फरमा दी और आज ये साइंस इसको सही साबित कर रही है, कुरान की हकानियत का सबूत है या नहीं। तो ऐसी किताब ही की पैरवी करनी चाहिए, इसी को इमाम बनाना चाहिए, चले जाए कि अंग्रेज़ों को कानून को बना लिया या अपने नफ्स को पैरवी करने लगे। लिहाजा सोचना चाहिए, अल्लाह ताला ने कुरान अजीम में कुरान की अजमत को जिक्र करते हुए सूरह रहमान की इब्तिदा में फरमाया, रहमान अल्लमल कुरान खलकल इंसान अल्लमहुल बयान। ये चार अल्लाह ताला ने बातें जिक्र फरमाई, इसमें सबसे पहली सिफत अल्लाह ताला ने अपनी सिफत का जिक्र फरमाया रहमान। रहमान में मुबालगा है, बहुत ज़्यादा रहम करने वाला, रहमत का ठाठे मारता हुआ समंदर। तो जब अल्लाह ताला फरमा रहा है मैं रहमान हूँ, रहमान, तो इसका मतलब उसके बाद जो चीज़ आएगी वो उसकी रहमत का ज़बरदस्त इजहार होगा या नहीं होगा। एक आदमी कहे मैं बहुत बड़ा सेठ हूँ और उसके बाद 5 रुपए पकड़ा देता हूँ, लेने वाला कहेगा रख भाई, बातें बड़ी बड़ी, बातें करोड़ों की और दुकान पकौड़ों की। यहाँ अल्लाह ताला फरमाता है अर्रहमान, अपनी सिफत रहमत का तस्करा फरमाया और वो इसमें मुबारक इस्तेमाल फरमाया जो अल्लाह तबारक व ताला के इसमें जलालत ही की तरह, ज़ाती नाम की तरह। इसीलिए किसी को रहमान किसी का नाम नहीं रख सकते, अब्दुल रहमान रख सकते हैं, रहमान फ़कत नहीं कि बहुत ज़्यादा रहम फरमाने वाला, इतनी रहमत किसी के अंदर है ही, और अगर थोड़ी बहुत है भी तो वो भी अल्लाह की अता से। तो अल्लाह ने अर्रहमान फरमाया, इसका मतलब ठाठे मारता हुआ रहमत का समंदर, अताओं का समंदर। तो जब अपने इस नाम का तस्करा कर रहा है तो अगली आयत में जो फरमाएगा वो इसकी रहमत का इंतहाई इजहार होगा या नहीं होगा। जितनी भी नहमत नेमतें अता फरमाई सब अल्लाह ताला की रहमत पर मुश्तमिल हैं या नहीं है, सब उसकी रहमतें हैं, सब उसकी नेमतें हैं। लेकिन वो अपने इस नाम मुकद्दस को जिसमें रहमत का मुबालगा है कि रहमत का ठाठे मारता हुआ समंदर, और रहमान अल्लमल कुरान, किस चीज़ को जिक्र किया, कोई और नेमत जिक्र कर देता। अल्लाह ताला ने तो और भी उलूम अता किए हैं ना, दुनियावी उलूम किसने दिए हैं, अल्लाह ने ही अता किए हैं, लेकिन इल्म का जिक्र किया। और कौन से इल्म का जिक्र किया, अपनी वो सिफत कि जो अता का बहुत बड़ा खजाना है, उस सिफत का जिक्र करते हुए फरमाया अल्लमल कुरान। इसका मतलब दुनिया जहां की आप नेमतें एक तरफ रखो और अल्लाह तबारक व तआला का अपने हबीब के जरिए से अपने बंदों को ये कुरान अता करना एक तरफ रखो, अल्लमल कुरान। लेकिन हमारे यहां गौर कर लीजिएगा, पिछली बार कब खोला था और कब तर्जमे और तफसीर के साथ इसको पढ़ने और समझने की कोशिश की, जरा जान लगाई थी। सारे उलूम अल्लाह ने अता फरमाए लेकिन इस नेमत का तस्करा फरमा रहा है अपने इस नाम पाक के साथ, इसमें बड़ा रब ताल्लुक। खलकल इंसान, अपनी सबसे आला तरीन मखलूक को जिक्र किया, हर शय को अल्लाह ने पैदा फरमाया है, लेकिन अल्लाह ताला की चोटी की मखलूक सबसे कामिल तरीन मखलूक इंसान है। हर चीज़ को इसके लिए मुसख़्खर कर दिया,
पूरी कायनात को इसका मुलाजिम बना दिया, सखर लकुम मा फिल अर्द, तुम्हारे लिए मुसखर कर दिया जो कुछ जमीन में है, हर एक चीज को तुम्हारी खिदमत पर लगा दिया है, और इसलिए तुम आला हो, हर एक चीज तुम्हारी खिदमत कर रही है, तो तुम्हारी जो खिदमत कर रहा है वो अदना ने भी आला को यानी तुमको मकसद बनाया हुआ है, तो तुम अब क्या करोगे, इस अदना को मकसद बनाओगे? सेठ कभी नौकर को अपना मकसद बनाता है? तुम्हारा मकसद इस ये दुनिया नहीं होनी चाहिए बल्कि आला तरीन होना चाहिए, और वो ज़ाते बारी आला। तो अल्लाह तबारक व ताला ने जो मखलूक पैदा फरमाई है उसमें सबसे ज्यादा शर्फ और सलाहियत और काबिलियत इंसान को अता फरमाई। कहाँ टेक्नोलॉजी की मेराज पर पहुंच गया, किसी बड़े से बड़े पहाड़ ने, किसी और मखलूक ने इस तरह की तरक्की की है? हर एतबार से जहीन तरीन मखलूक है, साइज के एतबार से बहुत छोटा, लेकिन अपने औसाफ और कमालात के एतबार से अकलों को हैरान कर देने वाली चीज़ों का इजहार इससे हुआ है और होता चला जाएगा क़यामत तक। तो अल्लाह ताला यहाँ पर जिन चीज़ों को जिक्र फरमा रहा है वो आला तरीन है, अर्रहमान आला तरीन सिफत है, अल्लमल कुरान आला तरीन अल्लाह ताला की रहमत, खलकल इंसान अल्लाह ताला की मखलूक में आला तरीन मखलूक, अल्लमहुल बयान रहमान ने कुरान सिखाया इंसान को, अजीम तरीन मखलूक को पैदा फरमाया आला तरीन को और उसे बयान सिखाया। अल्लाह ताला ने तो बहुत सारी चीज़ें दी, देखना नहीं दिया, बोलना नहीं सिखाया, चलना नहीं सिखाया, सोचना नहीं सिखाया, बहुत सारी सिफात अल्लाह ने दी है, तो यहाँ बयान ही की सिफत का तस्करा क्यों किया? इसलिए कि इंसान के अंदर सबसे जो कामिल तरीन सिफत होती है, जो उसकी शख्सियत का आईनादार होती है, वो कलाम होती है। तो अल्लाह ताला ने यहाँ कमाल सिफात का इजहार किया कि वो रहमान, वो ठाठे मारता हुआ समंदर, अल्लमल कुरान, उसने तुम्हें कुरान सिखाया, यानी उस ठाठे मारते हुए समंदर ने जो नेमत तुम्हें अता फरमाई है वो कुरान है, इसकी कदर करना सीखो। खलकल इंसान आला तरीन मखलूक को पैदा फरमाया, बड़ी जबरदस्त सलाहियतें इसमें रखी, अल्लमहुल बयान, और इसको दीगर बहुत सारी सिफात दी, लेकिन इसकी बेहतरीन सिफत जो है वो बयान है। नबी करीम ने फरमाया इन मिनल बयान ला सिहरन, एक शख्स आया हुजूर की बारगाह में, उसने चंद एक खुतबा दिया तो हुजूर जो है हैरान हुए उसकी इस गुफ्तगू पर, और हुजूर ने फरमाया वा इन मिनल बयान ला सिहरन, कि वाकई बाज बयानात तो जादू जैसे होते हैं, तो बयान की ऐसी तासीर होती है कि दिलों की दुनिया को तब्दील करके रख देती है। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पर सबसे कामिल तरीन चार चीज़ों का जिक्र फरमाया, और फिर हदीसे पाक में जिक्र फरमाया कि इस जो चोटी की सिफत जो तुम्हें अता की है बयान, इसको कहाँ सर्व करना है? इसको सेल्समैन बनकर सर्व करना है? इसको बहस मुबाइसों में या बेकार की बातों में सर्व करना है, या इस कमाल की सिफत को कमाल वाली नेमत पर सर्व करना है? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान वअल्लमहु, तुम में सबसे बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। तो इस बेहतरीन सिफत का बेहतरीन इस्तेमाल क्या है कि इस कुरान को पहले सीखे समझे और फिर अपनी इस आला तरीन सिफत को आला तरीन काम में इस्तेमाल करते हुए लोगों तक इसकी दावत को आम, यहाँ पर शौक के तौर पर उभारा जा रहा है, ये बेस्ट कैरियर है, खैरुकुम इसमें तफजील है और मिन के साथ इस्तेमाल होता है तो एक दूसरे का तकाबुल होता है कि फला फला से बेहतर है, लेकिन यहाँ पर तमाम कैरियर सामने एक तरफ लाए गए और एक तरफ ये कुरान सीखने सिखाने का कैरियर। अल्लाह ताला फरमाता है तुम में सबसे बेहतर वो है, बेहतरीन वो शख्स है जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए, लिहाजा इस आला तरीन सिफत को इस आला तरीन अल्लाह तबारक व ताला की नेमत के समझने और इसके फैलाने पर सर्फ करना चाहिए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आपको इस कुरान से एक संजीदा ताल्लुक़ जोड़ने की तौफीक अता फरमाए, और अब तक ज़िंदगी में जो कमी कोताही हो गई उसको कमी कोताही समझने की तौफीक अता फरमाए। तो सभी ऐसे कर रहे हैं हमने कर लिया तो क्या हो गया, तो फिर तो मर जाएगा और लौटेगा नहीं, मरने तक कब्र में चला जाएगा लेकिन कुरान की तरफ लौट नहीं सकेगा। अल्लाह ताला मुझे और आपको संजीदा अमली कोशिश की तौफीक अता फरमाए। आमीन वा आखिर दावा अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।
अगर कोई शख्स कुरान पर हाथ रख कर कहे कि मैं शराब पीना छोड़ दूंगा मगर फिर भी ना छोड़े तो क्या कसम का कफ़ारा लाजिम आएगा? तो जी बिल्कुल, जो कसम खाता है उसका कफ़ारा लाजिम हो जाता है कसम तोड़ने पर। अब ये तो ऐसी कसम है ना कि कसम ना खाता तब भी शराब नहीं पीनी थी। तो बाज़ कसमें ऐसी होती हैं कि जिनको पूरा करना आप पर होता है, आपकी चॉइस है, आप कसम पूरा करो और ना करो तो कफ़ारा दे दो। लेकिन ये तो पहले से ही लाजिम चीज़ है कि इसको तो छोड़ना है, इससे दूर रहना है। और अब ये मुब्तला है तो किसी को यकीन दिलाने के लिए कसम खा रहा है कि खुदा की कसम, कुरान की कसम कि मैं शराब पीना छोड़ दूंगा, तो ये बिल्कुल कसम है और इस कसम का कफ़ारा देना होगा। 10 मिस्कीनों को खाना खिलाना, 10 मसाकीन को 2 वक्त का खाना खिलाना, और जिसको सुबह खिलाया उसको उसी को रात को खिलाना होगा, तभी 10 की तादाद पूरी होगी। तो इसका आसान तरीका ये है कि एक फ़कीर का एक सदका फितर, एक सदका फितर की जो मकदार है यानी 100-120 रुपए, वो एक दिन, तो इसका मतलब अगर 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 1200 रुपए। तो ये खैरात करनी पड़ेगी। तो एक बार 1200 रुपए देगा तो आइंदा फिर कसमें भी ज़रा थोड़ा सा सोच समझ के ही खाएगा। ये तो खैर जायज़ चीज़ की, इसको तो छोड़ना ही है, ये तो दुरुस्त कसम खाई है। लेकिन बाज़ औक़ात लोगों की आदत होती है तो एक दो बार ज़रा कफ़ारे देगा तो फिर कसमों की आदत भी निकल जाएगी। तो बिल्कुल इस पर कफ़ारा देना होगा। अगर खाना खिलाना चाहता है तो ना पैसे दे दे, आसान तरीका ये, वरना कपड़ा भी पहनाया जा सकता है।